Hello everyone, welcome back to my channel. So in this video I will show you how to create internal marks entry form jahan pe aap student ka marks enter kar sako. So guys, first of all open your MDI parent form and in student section here create one another menu, that's name is internal marks entry. Okay, so this is a menu and add one new form. So right click here, go to add and select window form, and here select window form and change the form name. So just give the form name, it's internal marks entry form, and click on add. Okay guys, so for designing this form, go to any other form and here select this panel control and paste here. So this is my panel control and this is a label, so change the label text property internal marks entry. Okay, so yeah, so guys here I am using group box control, and in the group box there are some labels, you can see these are the label. Okay, and for course here I am using combo box, and this control name is, you can see here, so this is combo box course and this is first semester. First semester here I am using another combo box control, CMB SAM, and for examination here I am using combo box, so this is combo box exam, and for subject code here I am using combo box subject code, and this is the OK button. Okay, so you can see this is BUT any key button OK, and this is a text box where you can enter your registration number, so TXT REG number, and this is for TXT name. So select a group box and change the back color of group box, so here and select color. Okay, so this is my group box, so save it. So guys, add another group box control, so this is group box 2, and here add three label and change the text property of label 1, like minimum marks, maximum marks and obtained marks, and here use text box for minimum marks, this is the TXT name, and add another text box and change the name property, you can see here TXT max, and this is TXT OBT. So this is a second group box, and after that here add two panel and two group box separately. Now guys, you can see this is a panel control, that name is panel 1, and in the panel control add one grid box, data grid view, and this is my data grid view, and change the name property like grid, and after that add another panel control, panel 2, and in this panel control add another grid view, data grid view control, and change the name property like grid. Okay, so this is my design, and after that add a few buttons. So guys, add one button, that name is BTN save, and after that add another button for update and change the button name like BTN update, and after that another button BTN view, and this is for BTN clear. Okay, so clear, and this is my design, you can see this is the design view, and after that start writing code. So first of all, when form load, I want to show the course detail, semester detail in the following combo box. Okay, so start karte hain ise, and first of all double click on save button, first of all double click on form, so form load event will generate. Writing code, first of all add two namespace above, so this is two namespace, system.data.client and system.data. So this is my form load event, so in the load event I want to show the course detail in the combo box. Create one procedure
method for display course in the combo box. So here create one procedure. So type sub, procedure name is load course, and using this procedure we can display the course details. So this is my query, select from table, in which table you want to select the record, from TBL course, and here select only course name. Okay, and after that if course available, then add the course in following combo box, and in the form load event just call this procedure. Okay, and open your MDI parent form, and here double click, and this is your previous code, just copy and paste here, and here write your form name like internal marks, internal, okay, internal marks, okay, entry. So this is my form, and just save it, and इसे हम एक बार रन करेंगे, और रन करके हम आपको इसे शो करेंगे. सो स्टार्ट. ओके गाइस, सो जस्ट सेलेक्ट स्टूडेंट एंड हियर क्लिक ऑन इंटरनल मार्क्स एंट्री. सो दिस फॉर्म विल ओपन. सो दिस फॉर्म रनिंग सक्सेसफुली विदाउट एनी एरर, एंड यू कैन सी देयर इज कोर्स डिटेल. ओके, एंड इन द सेमेस्टर जस्ट 1 2 3 4 5. ओके, and in the examination the it's internal one, yeah, internal two, so it's a fixed value. ठीक है, यहाँ पे इस ये जो combo box है यहाँ पे मैंने क्या value directly यहाँ पे enter कर दिया है. और subject code क्या होगा, subject code suppose करो कि यहाँ से select BCA, okay, and semester, any semester, and just select subject code. Okay, no, so यहाँ पे अभी मैंने क्या किया, सिर्फ कोर्स को डिस्प्ले करने का कोड लिखा है, बाकी सब्जेक्ट का नहीं किया है, तो सब्जेक्ट का हम बाद में करेंगे. ओके, सो गाइज अब हम क्या करेंगे, अब यहाँ पे इसके जस्ट नीचे हमें एक और प्रोसीजर क्रिएट करना है, जिसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, सब्जेक्ट कोड हम यहाँ से सर्च करेंगे, फाइंड आउट करेंगे, और उसे कम्बो बॉक्स में ला कर डिस्प्ले करेंगे. तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक अनदर प्रोसीजर आपको क्रिएट करना होगा. सो जस्ट टाइप, अब यहाँ पे जो प्रोसीजर होगा वो हम क्रिएट करेंगे. तो प्रोसीजर का नाम क्या होगा, सो दिस इज अ प्रोसीजर, उसका नाम है लोड सब्जेक्ट कोड. ओके, एंड इसकी जो क्वेरी होगी मैं आपको दिखा दूँ. सबसे पहले कनेक्शन आपको ओपन करना है. क्वेरी क्या रहा है, सेलेक्ट करो सब्जेक्ट कोड, ये आपको सेलेक्ट करना है सब्जेक्ट कोड को फ्रॉम TBL, ये आप देख रहे हो ये TBL कोर्स से, वेयर जो आपका कोर्स नेम होगा वो क्या होगा, कम्बो बॉक्स की जो वैल्यू होगी, और जो सेमेस्टर होगा वो कम्बो बॉक्स की जो वैल्यू होगी वो. ओके, तो अब हम क्या करते हैं, ये वाली क्वेरी हम एक बार सेलेक्ट कर लेते हैं, ये हमने सेलेक्ट कर लिया. ठीक है, अब जरा सा चलेंगे हम डेटाबेस में आ जाते हैं. तो अभी ये वाली टेबल हमें क्रिएट करनी है, तो सबसे पहले हम यहाँ पर ये वाला कोड रन करते हैं. तो ये वाला जब आप कोड रन करोगे ये, तो आप यहाँ पर देखोगे सब्जेक्ट कोड यहाँ पे देखो आ चुका है सब्जेक्ट कोड, बट यहाँ पे सब्जेक्ट कोड ना करके अगर हम यहाँ पे करते हैं स्टार, तो इस टेबल में क्या क्या कॉलम है पहले तो आप वो देख लो. इसमें है सब्जेक्ट कोड, या ये देखिए दी थी, तो कोड कोर्स का कोड है, और यहाँ पे कोर्स का नाम है, उसके बाद सेमेस्टर है, और सेमेस्टर में यहाँ पर क्या वैल्यू है वो. सो अभी क्या करते हैं ना, अभी अब हम आगे चलते हैं, यहाँ पर आ जाते हैं. तो ये हमारा क्वेरी हो गया. ठीक है, ये क्वेरी मैंने लिखा, फिर कनेक्शन दिया, एग्जीक्यूट किया, अगर रिकॉर्ड अवेलेबल होगा तो यहाँ पे क्या करेगा वो, यहाँ पे आपको वो सारे जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट के जो कोड सोर्स सब्जेक्ट कोड होंगे वो आपको यहाँ पे डिस्प्ले कर देगा. अब ये जो मेथड है ये मुझे कब कॉल करना है, इस मेथड को मुझे कब कॉल करना है, इस मेथड को मुझे कॉल करना है जब आप यहाँ से सेमेस्टर सेलेक्ट करोगे. सेमेस्टर वाले कम्बो बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे, इसकी प्रॉपर्टी में चलेंगे, और इसकी एक प्रॉपर्टी होगी, क्या बोलते हैं उसे, टेक्स्ट चेंज. यहाँ पर आएंगे, डबल क्लिक करेंगे, और यहाँ पे आपको इस पर्टिकुलर को यहाँ पे कॉल करना है. ओके, करेंगे अब हम चलेंगे यहाँ पे हमारे पास जो ओके बटन आप देख रहे हो. ठीक है, इस बटन पे आ जाते हैं, ओके बटन पे. तो ओके बटन पे करेंगे डबल क्लिक, और यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपके पास जो पैनल है
पैनल टू, उसकी विजिबिलिटी को फॉल्स कर देना है और ग्रिड व्यू की विजिबिलिटी को भी फॉल्स कर देना है, ठीक है। तो एक चीज़ मैं बता दूं आपको, बाय डिफॉल्ट ये जो ग्रिड व्यू होगा, इस ग्रिड व्यू का यहाँ पर आप देखो जो विजिबल प्रॉपर्टी होगा वो मैंने इनिशियली फॉल्स कर रखा है, तो मतलब जब फॉर्म लोड होगा तो ये दिखेगा नहीं आपको। उसी तरीके से सेकेंड वाला का भी देख लेते हैं, इसका भी मैंने क्या किया है, विजिबल प्रॉपर्टी इक्वल टू फॉल्स, तो आपको इसे फॉल्स कर देना है, ठीक है। अब क्या होगा, जब आप ओके पे क्लिक करोगे, ओके पे क्लिक करेंगे तो जो सेकेंड ग्रिड व्यू होगा ना, अगर वो दिख रहा होगा, मान लो इन केस अगर वो दिख रहा हो, तो उसे हमें ऑफ करना है, मतलब उसकी विजिबिलिटी को हाइड करना है। अब यहाँ पर एक अनदर प्रोसीजर है जिसका नाम, मेथड है जो भी आप कह लो, उसका नाम क्या है, वो है आपका व्यू। अब व्यू क्या होता है, व्यू हमें यहाँ पे क्रिएट करना होगा नीचे, तो नीचे हम यहाँ पे क्रिएट करेंगे व्यू। तो क्रिएट करने के लिए आपको पता ही है, सिंपल आपको लिखना है सब, आपको लिखना है सब और आपका जो भी प्रोसीजर आप बनाना चाहते हो उसका नाम, बस आपको इंटर कर देना है और यहाँ पर आपका ये प्रोसीजर ये क्रिएट हो चुका है। जो कोड है आपका कुछ इस तरीके से है, मैं आपको दिखा दूँ। सबसे पहले जो आपका पैनल वन है उसको विजिबिलिटी ट्रू करो, ग्रिड व्यू को ट्रू करो, क्योंकि इसी कंट्रोल में हमें डेटा को जो रिकॉर्ड होगा उसे डिस्प्ले करना है। फिर उसके बाद हमने यहाँ पे एक कंडीशन चेक किया कि अगर आपका सेमेस्टर पहला सेमेस्टर हो या सेमेस्टर की वैल्यू क्या हो सेकेंड सेमेस्टर हो, तब क्या करना है उस केस में, मतलब फर्स्ट या सेकेंड के लिए हो, तो हमें ये वाली क्वेरी चलेगी, सेलेक्ट करो रजिस्ट्रेशन नंबर फ्रॉम टीवीएल रजिस्ट्रेशन वेयर कोर्स इक्वल टू कोर्स एंड क्लास इक्वल टू वन हो, ठीक है। तो मैंने ये बना दिया। फिर उसके बाद दूसरा देखो, अगर यहाँ पे आपने थर्ड या फोर्थ सेलेक्ट किया हो कम्बो बॉक्स सेमेस्टर से, तो उसके लिए अगेन एक क्वेरी है आपकी, दो दो का बना के चल रहे हैं हम, क्योंकि टोटल छः सेमेस्टर होते हैं। तो सेलेक्ट, फिर से आपने लिखा रजिस्ट्रेशन नंबर नेम फ्रॉम टीवीएल रजिस्ट्रेशन वेयर कोर्स जो कम्बो बॉक्स वन में सेलेक्ट किया हो और जो क्लास जो आपने क्लास में सेलेक्ट किया हो, ठीक है। फिर उसी तरीके से, और अगर आपने इन दोनों में से मतलब पहला दूसरा और तीसरा चौथा अगर ये नहीं सेलेक्ट किया होगा तो आपने जाहिर सी बात है पांचवा और छठवां किया होगा, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में आपका ये वाला कोर्स ये वाला चलेगा वेयर क्लास इज इक्वल टू थ्री, मतलब ये ईयर की बात हो रही है, ईयर थ्री ही होगा उसका, ठीक है। और सेमेस्टर भले एक साल में दो सेमेस्टर होते हैं, तो वे पहले साल के लिए, दूसरे साल के लिए, ये तीसरे साल के लिए, ठीक है। ये आपका हो गया, आप देख सकते हो यहाँ पे। अब क्या करेंगे, अब नेक्स्ट होगा कि आपको यहाँ पे एसक्यूएल डेटा अडॉप्टर का ऑब्जेक्ट क्रिएट करना है, इसको क्वेरी और कनेक्शन पास कर देनी है, फिर आपका जो डेटा सेट है इसे क्लियर करना है, तो इसको हम यहाँ पे कमेंट कर देंगे क्योंकि डेटा सेट हमारा ऑलरेडी क्लियर ही होगा। अब क्या होगा, अब ये एरर देगा, इस वजह से मैंने इसे हाइड कर दिया। अब क्या करेंगे, यहाँ पे देखो एसक्यूएल डेटा अडॉप्टर का ऑब्जेक्ट, अब इसको मैंने क्या कर दिया, फिल कर दिया डीएस को, अब उसके बाद सारी वैल्यू मैंने डेटा ग्रिड व्यू को पास कर दी और यहाँ पे कनेक्शन को हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। तो ये तो था आपका व्यू, व्यू जिसमें कि आप ग्रिड व्यू वन में आप रिकॉर्ड शो कर रहे थे, ठीक है। तो दोस्तों अब हम चलेंगे, हमारे पास जो ये ऐड बटन है, सेव बटन, इस बटन पे चलेंगे। तो इस बटन पे क्या करना है, डबल क्लिक करना है आपको और यहाँ पर आपको ऐड जो जो रिकॉर्ड आपने सेलेक्ट किया होगा और एंटर किया होगा मार्क्स वगैरह, वो सबको आपको ऐड करना है, ठीक है। तो ऐड करने के लिए मैं आपको सबसे पहले बता दूं, यहाँ पे देखो कोड मैंने क्या दिया है, कोड मैंने दिया है कि सेलेक्ट, यहाँ पे कनेक्शन ओपन हुआ, फिर क्वेरी है आपकी, पहले तो सेलेक्ट करो टीबीएल मार्क्स, जो अब आपको एक टेबल बनाना होगा, मार्क्स नाम से एक टेबल बनाना होगा, क्योंकि इसी टेबल में हमें रिकॉर्ड को इंसर्ट करना है और यहीं से सेलेक्ट भी करना है। तो अभी हम क्या करेंगे, अभी हमारे पास यहाँ पर एक टेबल है, हम टेबल बनाने वाले हैं, एक क्वेरी है बेसिकली एक टेबल की। तो देखो आपको क्या करना है, पहले तो एक टेबल बनाना है, टेबल का नाम क्या होगा, टीबीएल मार्क्स, और इसमें कॉलम क्या होंगे, कोर्स होगा एनवेयर केयर, सेमेस्टर एनवेयर केयर, एग्जाम एनवेयर केयर, सब्जेक्ट कोड एनवेयर केयर, जो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा वो आपका होगा इंटीजर, नेम एनवेयर केयर, मिनिमम मार्क्स इंटीजर टाइप का, मैक्सिमम मार्क्स इंटीजर टाइप, और ऑप्टेन मार्क्स इंटीजर टाइप, ठीक है। तो ये आपको टेबल बनानी है, ये पूरा क्वेरी है आपके सामने, इस क्वेरी को आपको एग्जीक्यूट करना है। ये मैंने किया एग्जीक्यूट, हमारा जो टेबल है ये टेबल आपका बन चुका है, ठीक है, ये टेबल हमारा बन चुका है यहाँ पे। अब हम इसे यहाँ पे टेस्ट कर देते हैं और ये क्वेरी मैंने रन किया, तो आपका टेबल यहाँ पे बन चुका है, नीचे की तरफ आप देख सकते हो, ठीक है। इसमें ये सॉल्विंग यहाँ पे कॉलम्स है। अब हम क्या करेंगे, इसमें हम थोड़ा सा कुछ तो मॉडिफाई करेंगे, चलेंगे कोड की तरफ चलेंगे। कोड में देखो यहाँ पे क्या करना है, सेलेक्ट करना है आपको क्या क्या चीज़ें सेलेक्ट करनी है, आप यहाँ पे देखते रहो क्वेरी में। तो रजिस्ट्रेशन नंबर सेलेक्ट करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर टेक्स्ट बॉक्स से, कोर्स जो सेलेक्ट करना है कम्बो बॉक्स से, और सेमेस्टर आ गया, एग्ज़ाम आ गया, और सब्जेक्ट कोड आ गया, ठीक है, ये सब सारी चीज़ सेलेक्ट करनी है। अब इस सबको सेलेक्ट करने के बाद, और अगर ये सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं हो तो हमें क्या करना है, पहले इंसर्ट करने से पहले आप एक बार चेक कर लो कि वो रिकॉर्ड कहीं डेटाबेस में ऑलरेडी अवेलेबल तो नहीं, ठीक है। अगर अवेलेबल है तो हम इंसर्ट नहीं करेंगे, अगर नहीं अवेलेबल है तो हम इंसर्ट करेंगे। तो मैंने जब यहाँ पे क्वेरी रन किया और चेक किया,
और अगर यहाँ पे डी आर इज इक्वल टू फॉल्स, फॉल्स का मतलब भाई वो अवेलेबल नहीं है, नहीं होगा तो ये कंडीशन डी आर डॉट रीड इज इक्वल टू फॉल्स, अगर अवेलेबल नहीं होगा तो ये ट्रू हो जाएगी, जब ये ट्रू हो जाएगा तो इसके अंदर का इंसर्ट वाला कोड चलेगा, और अगर अवेलेबल होगा तो इफ कंडीशन फॉल्स हो जाएगा तो डायरेक्टली इल्स में आएगा, और इल्स में आएगा तो रिकॉर्ड ऑलरेडी एग्जिस्टेड इस तरह से मैसेज दे देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले तो इंसर्ट का कोड देख लो, इंसर्ट इनटू टेबल, कोर्स का नाम यहाँ पे जो मिनिमम है ना, दिस इज द मिनिमम मार्क्स मैंने दिया था, ठीक है, मिनिमम मार्क्स आप यहाँ पे डेटाबेस में भी चेक करो, तो ये आपने दिया था ना, ठीक है, ये आपने दिया था मिनिमम मार्क्स, तो सारे कॉलम के नेम आपको वही रखने हैं, आपको उसमें कोई भी मॉडिफिकेशन आपको नहीं करना है, और ये आपका होगा मैक्सिमम मार्क्स, ठीक है, ये दो चीज़ हो जाएंगी। अब उसके बाद यहाँ पे वैल्यू कहाँ से आ रही है, कम्बो बॉक्स कोर्स से आ रहा है, सीएमबी सेमेस्टर से आ रहा है, और यहाँ पे सीएमबी एग्ज़ाम, सीएमबी एस कोड और रजिस्ट्रेशन नंबर, फिर आपका टेक्स्ट बॉक्स नेम, और यहाँ पे देखो एक चीज़ याद रखना, जो इंटीजर वैल्यू है उसके लिए हम यहाँ पे सिर्फ डबल कोटेशन यूज़ कर रहे हैं, डबल कोटेशन एम्परसेंट उसके अंदर टीएक्सटी मिनिमम जो मार्क्स है उसका नाम, और देखो नेम के लिए क्या यूज़ किया, मैंने सिंगल कोटेशन यूज़ किया, फिर डबल कोटेशन एंड देन डबल एम्परसेंट, फिर उसके अंदर आपने कंट्रोल का नाम लिया है, ठीक है, तो ये एक चीज़ है। तो अगर आपको इंटीजर वैल्यू चाहिए तो डबल कोटेशन और एम्परसेंट लगाओगे तो यहाँ पर क्या होगा, इंटीजर वैल्यू मिलेगा आपको, और स्ट्रिंग वैल्यू चाहिए तो उसके लिए आपको एक सिंगल कोटेशन लगा देना है, तो स्ट्रिंग वैल्यू हमेशा डबल कोटेशन में होती है ना, तो उसी के लिए हमने यहाँ पे क्या लगाया, सबसे पहले एक सिंगल कोटेशन लगा दिया है फिर डबल कोटेशन, आपको अगर इंटीजर वैल्यू देना है तो आप सिंपली डबल कोटेशन के अंदर एम्परसेंट और उसके बाद उस कंट्रोल का नाम लिखो जहाँ से आपको इंटीजर वैल्यू चाहिए, तो ये भी इंटीजर वैल्यू, फिर वैसे ये भी इंटीजर वैल्यू, और ये भी इंटीजर वैल्यू, ठीक है। तो ये आपका जो कोड था इंसर्ट का वो हो गया, फिर हमने इसे यहाँ पे एग्जीक्यूट किया, ठीक है, और फिर हम क्या कर देंगे, एक मैसेज दे देंगे रिकॉर्ड इंटर सक्सेसफुली, कनेक्शन क्लोज हो जाएगा, और अगर ये इफ ब्लॉक फॉल्स होता है तो इल्स में आएगा, तो फिर यहाँ पर आपका वो कहेगा कि आपका जो कम्बो बॉक्स जो रिकॉर्ड है ऑलरेडी वो अवेलेबल इंसर्ट हो चुका है इसमें, ठीक है। तो ये आपका इंसर्ट का कोड हो गया। उसी तरीके से हमें क्या करना है, जो हमारा अपडेट बटन है, अब अपडेट बटन पे काम करना है, तो अपडेट बटन पे करेंगे डबल क्लिक। अब यहां पर आपको अपडेट का कोड लिखना है, ठीक है। तो यहां पे देखो, सबसे पहले आपके पास जो सेकंड वाला जो पैनल है, यानी कि ये वाला जो पैनल है और ये वाला जो ग्रिड व्यू है, इसको आपको ट्रू करना है, इसकी विजिबिलिटी को ट्रू कर देना है। उसके बाद कनेक्शन, यहां पर अगर मान लो कनेक्शन कहीं पर ओपन हो तो पहले उसे क्लोज करो एंड देन फिर से कनेक्शन को ओपन करो एक नया। फिर देखो, अब यहाँ पे अपडेट करना है तो आपको क्या देना है, अपडेट की क्वेरी देनी है। तो क्वेरी एक बार आप यहाँ पे देख लो, अपडेट करना है टीबीएल मार्क्स वाले टेबल को। अब इसमें सेट करना है, क्या सेट करना है, दिस इज मिनिमम मार्क्स सेट करना है, ठीक है, और ये क्या होगा आपका मैक्सिमम मार्क्स, जो कि कॉलम का नेम होगा वो देना है। कंट्रोल की वैल्यू कहाँ से आएगी, टीएक्सटी मिनिमम से टीएक्सटी मैक्सिमम से आएगी। फिर अगेन जो है नेक्स्ट ऑप्टेन, टीएक्सटी ऑप्टेन, आपको सिर्फ यही चीज, आपको सिर्फ नंबर चेंज करना है, बाकी जो भी सारी चीज़ें वो आपको चेंज नहीं करना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, वेयर रजिस्ट्रेशन नंबर टेक्स्ट बॉक्स रजिस्ट्रेशन नंबर एंड सब्जेक्ट कोड, ये आपका सब्जेक्ट कोड, ठीक है। तो ठीक है, ये आपका यहाँ पर हो गया। अब क्या करेंगे, यहाँ पर फिर इसे हम एग्जीक्यूट करेंगे और उसके बाद यहाँ पर कनेक्शन हम यहाँ पर क्लोज कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, आपको एक चीज़ यहाँ पे करना है, आपको यहाँ पे करना है पहले तो कनेक्शन को क्या करना है, क्लोज करना है, तो कनेक्शन क्लोज हो जाएगा। अब यहाँ पे एक चीज़ हम योग ये भी करेंगे कि कनेक्शन क्लोज होने के बाद हमारे पास एक व्यू टू नाम से हमारे पास एक प्रोसीजर होगा, हमें ये यहाँ पे क्रिएट करना होगा, ठीक है। तो ये प्रोसीजर हम यहीं नीचे पर क्रिएट करेंगे, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे लिखना है सब, इसके बाद आपका जो प्रोसीजर का नाम है व्यू टू, ठीक है। अब इसकी हेल्प से आपको ग्रिड व्यू में क्या करना है, वैल्यू शो करना है, तो ये मैंने यहाँ पे इसे यहाँ पे कॉल किया व्यू टू में। आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो कोड देना है इस तरीके से, इसे एक बार सेव कर लेता हूँ। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हमारा सेकंड पैनल को ओपन करेंगे इसमें, ठीक है, ट्रू करेंगे। फिर ये DS1 क्या है, DS1, तो DS1 हम यहीं पर क्रिएट कर लेते हैं, दिस इज DS1, यहाँ से इसे हटाओ, यहाँ पर आ जाते हैं, एक हम क्रिएट कर लेते हैं, इट्स डिम DS1 as new data set, ओके, जी मैंने डेटा सेट का ऑब्जेक्ट यहाँ पे क्रिएट कर लिया, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेरी आप देख सकते हो, सेलेक्ट स्टार फ्रॉम मैक्स TBL मार्क्स वेयर कोर्स इज इक्वल टू, ये हो गया, एंड एग्जाम इज इक्वल टू, ठीक है, यहाँ पे एग्जाम आएगा इस पर्टिकुलर कंट्रोल से। फिर आपको क्या करना है, आपको फिर इसे एग्जीक्यूट करना है, जो रिकॉर्ड आएगा उसको हमें ग्रिड व्यू में शो कर देना है।
तो ये अपडेट का कोड यहाँ पर हो चुका सक्सेसफुली। एंड अब मेरे पास क्लियर बटन है, तो क्लियर बटन का कोड बहुत ही आसान है। क्लियर पे आएंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, हम ये सारे कोड लिख देंगे, ठीक है, ये सारे कोड हम यहाँ पे लिख देंगे। या फिर आप चाहो तो क्लियर के लिए भी आप एक यहाँ पे प्रोसीजर आप क्रिएट कर सकते हो, और यहाँ पर आप ये सारी चीज़ यहाँ पे पेस्ट कर दोगे, और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको बस क्लियर को यहाँ पे कॉल कर लेना है, ठीक है, यहाँ पर आपको क्लियर को कॉल कर लेना है। बहुत सही है, यहाँ पे हो चुका है। क्लियर के लिए हमने एक प्रोसीजर बना दिया और उस प्रोसीजर को इस बटन के क्लिक पे हमने कॉल कर लिया है। अब अगला काम आता है व्यू का, तो व्यू पे करेंगे डबल क्लिक। व्यू बटन के क्लिक पे भी ना आपको क्या करना है, सिर्फ जो पैनल वन होगा उसकी विजिबिलिटी को फॉल्स कर देंगे, और इसे हम जो व्यू टू है इसको कॉल करेंगे। व्यू टू आपका कहां पर है, व्यू टू आपने यहां पे बनाया है। व्यू टू में क्या करना है, पैनल टू को ओपन करना है और उसमें ये सारे इन्फॉर्मेशन हमें उसमें शो कर देने हैं, ठीक है। तो ये इस तरीके से यहाँ पर हो चुका है। अब इसमें एक काम ये करना है कि ग्रिड व्यू के सेल के क्लिक इवेंट पे हम यहाँ पे कोड लिखेंगे। अब चलेंगे हमारे पास जो ग्रिड व्यू है, ग्रिड व्यू ये वाला ग्रिड व्यू, इसे सेलेक्ट करेंगे, इसकी प्रॉपर्टी में आएंगे, इवेंट में चलेंगे। यहाँ पर इसका इवेंट है डबल क्लिक इवेंट, सो डबल क्लिक इवेंट पर आते हैं, यहाँ पर करेंगे डबल क्लिक। और यहाँ पर आपको क्या करना है, बस ग्रिड व्यू के सेल कॉलम नंबर 0 और कॉलम नंबर 1 की जो वैल्यू होगी उसे हम रजिस्ट्रेशन और नेम वाले टेक्स्ट बॉक्स में शो कर देंगे। उसी तरीके से जो हमारा दूसरा कंट्रोल है, ये वाला ग्रिड व्यू, इसको भी सेलेक्ट करेंगे, इसके भी प्रॉपर्टी में चलेंगे, इसके इवेंट में चलेंगे। इवेंट का नाम क्या है, डबल क्लिक इवेंट पर चलेंगे इसके, ये रहा डबल क्लिक, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर भी आपको क्या कोड लिखना है कि जो वैल्यू आपको ग्रिड व्यू में दिखाई दे, तो ग्रिड व्यू के हर कॉलम की वैल्यू आपको इन पर्टिकुलर कंट्रोल में आपको देनी है। तो 0 कॉलम की वैल्यू ग्रिड व्यू के कम्बो बॉक्स 1 में जाएगा, 1 वाला सेमेस्टर में जाएगा, ठीक है। इस तरीके से सारी चीज़ आपको यहाँ पे डिस्प्ले कर देना है इन कंट्रोल्स में। तो उसके लिए आपको ये कोड लिखना है, ये कोड आप देख लीजिए एक बार, ठीक है। तो बस ये कोड हो गया। अब उसके बाद अब कौन सा कंट्रोल है जो बच गया जिसका कोड आपको लिखना है यहाँ पे, तो गाइज यहाँ पे सब रेडी हो चुका है। अब हम इसे एग्जीक्यूट करेंगे। सो स्टूडेंट पे चलेंगे, इंटरनल मार्क्स पे आ जाते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ से मैंने सेलेक्ट किया BCA, यहाँ से मैंने सेलेक्ट किया सेमेस्टर 1, यहाँ से एग्ज़ाम आप सेलेक्ट कर लो इंटरनल 1 है, और सब्जेक्ट कोड यहाँ से सेलेक्ट करो, क्या हुआ नहीं आ रहा, एक मिनट, यहाँ से सेलेक्ट करते हैं BBA, सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं BBA 2, यहाँ पर नहीं आ रहा, एक मिनट, सेमेस्टर, ओके। तो एक छोटी सी प्रॉब्लम यहाँ पे ये हो रही है, एक मिनट हम जरा से चेक करते हैं। डेटाबेस में आने के बाद ये आपके पास क्वेरी है, तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे सेम SEM सेमेस्टर 1, ओ ओ ओ ओ ओ, यहाँ पर आप एक चीज़ ध्यान से देखना, सेमेस्टर की जो वैल्यू है ना वो क्या है, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। देखो मैं क्या करता हूँ, अभी करते हैं कि टेबल में चलते हैं, ठीक है। अब ये कोर्स वाला टेबल में आ जाते हैं, ये आपका TBL कोर्स, इस पर राइट क्लिक करेंगे और एडिट टॉप 200 रो पे क्लिक करेंगे। ये जो देख रहे हो ना, इसकी जो वैल्यू देख रहे हो, इसकी वैल्यू में स्पेस है, बीच में स्पेस है, तो स्पेस को हम थोड़ा सा मैनेज कर लेते हैं इसमें, और इसमें भी हम स्पेस को क्या करते हैं, मैनेज कर लेते हैं, क्योंकि स्पेस की वजह से क्या हो रहा है, वो मतलब वैल्यू चेंज हो जा रही है, ठीक है। तो अब ये सही है, अब इसको हम कर लेते हैं सेव, परफेक्ट, ठीक है। अब आप ये वाला कोड रन करोगे तो अब सही है। अब देखो, अब जब आप इसे रन करोगे, अब पहले से सेव कर लो, अब कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। इसे हमने सेव किया, यहाँ पर आ गए। अब देखो, यहाँ से मैंने सेलेक्ट किया BCA, यहाँ से मैंने सेलेक्ट किया सेमेस्टर, और यहाँ से आप कोई भी इंटरनल सेलेक्ट करो। अब यहाँ पर देखो, दो सब्जेक्ट आपको दिख रहे हैं, दिख रहे हैं, बस वही रीज़न था जो मैंने आपको बताया कि यहाँ से जो आप वैल्यू सेलेक्ट कर रहे थे ना, बीच में स्पेस था, तो वो उसे एक नई वैल्यू समझ रहा था, ठीक है, क्योंकि वो वैल्यू तो बदल गई ना। अब देखो, ये सब्जेक्ट आ गए, अब मैंने ओके पे क्लिक किया, ओके पे क्लिक किया, तो एक एरर आपको देखने को मिला। अब वो एरर क्या है मैं आपको बताता हूँ, यहाँ पर आपको शो होगा थोड़ी देर में, यहाँ पर ओके। तो यहाँ पर भाई क्या कह रहा है, कह रहा है कि वैल्यू कैन नॉट बी नल पैरामीटर डेटा सेट, तो डेटा सेट जो है उसकी वैल्यू यहाँ पर नल है, क्यों है भैया, एक मिनट, यहाँ पर आ जाते हैं हम,
एक डेटा सेट का ऑब्जेक्ट क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे करते हैं डिम डी एस एज न्यू डेटा सेट, ये मैंने यहाँ पे क्रिएट कर लिया, टेप कर लेते हैं यहाँ पे, इसको मैंने यहाँ पे सेव किया। ओके तो स्टूडेंट पे चलेंगे, इंटरनल एग्ज़ाम। अब आप फिर से सेलेक्ट करो बी सी ए सेमेस्टर वन इंटरनल, ये कोड ले लिया, ओके पे क्लिक किया। अब देखो यहाँ पर आ गए, बट यहाँ पे प्रॉब्लम क्या है कि बी सी ए में कोई स्टूडेंट है ही नहीं। क्यों नहीं है कोई स्टूडेंट? नहीं है स्टूडेंट, नहीं है। ओके अब एक काम ये करते हैं, अब ज़रा सा अगर हम सेमेस्टर ये वाला सेमेस्टर ले लेते हैं, तो इस वाले सेमेस्टर में हमारे पास क्या नहीं है, सब्जेक्ट नहीं है कोई, ठीक है। ए ए ए एक मिनट, एक चीज़ हम और करेंगे, एक चीज़ क्या करेंगे, देखो जैसे ही अगर हम यहाँ से कोई सेमेस्टर चेंज कर रहे हैं तो ये वाला भी चेंज होना चाहिए, ये चेंज नहीं हो रहा, ठीक है। आपने अगर यहाँ से अगर वन किया तब ये आ रहा है तब तो ठीक है, पर अगर आप यहाँ पे सेकेंड कर रहे हो तो सेकेंड में अब क्या आए, सेकेंड में अब दूसरे सब्जेक्ट का नाम है, पर यहाँ पर क्या हो रहा है, वही कोड बार बार एग्जीक्यूट हो रहा है। सेलेक्टेड इंडेक्स चेंज पे कोई भी वैल्यू सेलेक्ट करो, अब देखो इसमें वैल्यू रिप्लिकेट हो रही है, ये दो बार हो गया। अब आपने क्या किया, यहाँ पे वन को फिर से सेलेक्ट किया, अभी इसने अब आपने इसे इसे सेलेक्ट कर लिया, अब ये वैल्यू देखो बार बार इसमें कॉपी होती जा रही है, ठीक है। तो ये नहीं होना चाहिए, इसके लिए क्या करेंगे, इसके लिए सबसे पहले तो हम इसे क्लोज करते हैं। अब ये वाला भी चीज़ आपको यहाँ पे देखना है, यहाँ पे आपने क्या किया था, जहाँ पे आपने कम्बो बॉक्स को कॉल किया था जिस कंट्रोल पे, तो पहले हम वहाँ पे चलेंगे यहाँ पे, ठीक है यहाँ पे। अब यहाँ पे जो आपके पास जो कम्बो बॉक्स है उसका नाम क्या है, सी एम बी सेमेस्टर डॉट, आपको क्या करना है इसे रिफ्रेश कर देना है, ठीक है, आपको करना है इसे रिफ्रेश। जितने भी सब्जेक्ट हैं ना, जितने भी सब्जेक्ट हैं सबके लिए, जितने भी सेमेस्टर हैं सबके लिए हम क्या करते हैं, एक एक वो एक एक सब्जेक्ट की एंट्री हम कर देते हैं सब में, ठीक है। तो उसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर आएंगे और पहले तो हम एक सब्जेक्ट की एंट्री करेंगे इसमें, ओके। तो बी सी ए, बी सी ए, ठीक है बी सी ए ये कॉपी कर लेते हैं हम, यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पे दिस इज़ बी सी ए और कोड का नाम क्या है, बी सी ए सेमेस्टर क्या होगा, ये होगा हमारा थर्ड, सेकेंड हुआ कि नहीं, अच्छा सेकेंड सेम करो, ठीक है सेकेंड, ये हमारा सेकेंड सेमेस्टर है। अब इसमें क्या होगा, इट्स एस डबल ज़ीरो फोर कर देते हैं इसको, और इसको हम कर देते हैं जावा, जावा नहीं ऑपरेटिंग सिस्टम, ठीक। फिर ये बी सी ए ही है, बी सी ए आपका हो गया, इस बार होगा इट्स डॉट नेट, ठीक है। तो ये आपके बी सी ए से रिलेटेड कुछ सब्जेक्ट यहाँ पर हो चुके हैं, अब हम इन्हें इसे सेव कर लेते हैं, ठीक है। अब क्या होगा, अब आपको सारे सेमेस्टर से रिलेटेड सब कुछ आपको यहाँ पे दिखेगा। अब क्या करेंगे, इसे हम सेव कर लेते हैं और अब हम इसे फिर से यहाँ पे एग्जीक्यूट करेंगे, या स्टूडेंट इंटरनल मार्क्स पे आ गए, ओके। तो देखो ऐसा नहीं है कि आपने एक बार कोड किया और वो सारे कोड परफेक्टली काम करेंगे, यहाँ पर आपको कुछ एरर आपको दिखेंगे। तो मैं आपको इस एक एक यहाँ पे तरीका बता रहा हूँ, एक आप में समझ एक आएगी कि आपको कहाँ पे क्या प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके लिए क्या जिम्मेदार होगा, कौन सा कोड में प्रॉब्लम होगा, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ, ठीक है। तो अभी आपने क्या देखा था कि जैसे हम यहाँ पे सेमेस्टर में क्या था, आपने क्या लिखा, जैसे मान लिया आपने यहाँ पे सेमेस्टर ये बी सी ए लिख दिया, ठीक है। अब देखो अब यहाँ पर मल्टीपल बी सी ए क्यों आ रहा है, जानते हो क्यों आ रहा है, क्योंकि मल्टीपल आपका बी सी ए मल्टीपल टाइम है, ओके। तो इस पर भी ये देखो हम एक बात यहाँ पे, इसको हम यहाँ पे आपको चेक करते हैं। देखो जैसे चलेंगे डेटाबेस पे आ गए, ठीक है डेटाबेस पे आ गए। अब यहाँ पर आपने क्या दिया था, इस लाइन को कॉपी करो, इस लाइन को कॉपी कर लिया, अब यहाँ पर आ जाओ, ठीक है। अगर मैं यहाँ से कहूँ आपसे कि सेलेक्ट सी अंडर स्पेस नेम है, ठीक है ये नेम, ये क्वेरी देखो, मैंने कहा सेलेक्ट करो कोर्स नेम कहाँ से, इस टेबल से। अब यहाँ पे जैसे ही आप ये रन करोगे ना, तो यहाँ पे देखो जितने कोर्स नेम होंगे सब आपको यहाँ पे दिख रहे हैं, दिख रहे हैं कि नहीं, यहाँ दिख रहे हैं आपको, ठीक है। तो जितने कोर्स नेम हैं सब दिख रहे हैं यहाँ पे, सब बी सी ए हैं छः और बीच में आपका एक बी बी ए है, ठीक है। तो आपको सब दिख रहे हैं क्योंकि आपने इसे इस तरीके से इंटर किया था कि यहाँ पे देखो कोर, यहाँ पे देखो कोर्स नेम और सेमेस्टर, तो कोर्स नेम तो सेम है पर सेमेस्टर डिफरेंट है, इसका सेमेस्टर वन है, इसका टू है, इसका फिफ्थ है, ठीक है इस तरीके से। फिर यहाँ पे सब्जेक्ट कोड भी आपके डिफरेंट है, और यहाँ पे देखो तो वन हो गया,
सेमेस्टर, ये देखो ये दो बार है, ठीक है, ये क्या है, ये दो बार है, इट्स सेमेस्टर बी सी सेमेस्टर वन सेमेस्टर वन सेमेस्टर वन सेमेस्टर वन दो बार है, तो इसे हम डिलीट कर देते हैं। जो दो बार है आप उसे डिलीट करो, तो क्या लिखेंगे क्वेरी इसके लिए, सो डिलीट फ्रॉम किससे, टी बी एल अंडर स्पेस सी आर एस कोर्स से, और यहाँ पे इट्स फ्रॉम, ठीक है, मैं डिलीट करना है वेयर। अब मान लो वेयर आपने दिया कि कोड इज इक्वल टू, कोड क्या होगा, कोड करेंगे तो देखो इन दोनों का कोड सेम है, बाकी सबका कोड सेम है, तो ये भी डिलीट हो जाएगा, ये भी डिलीट हो जाएगा, ये भी डिलीट हो जाएगा। हम सेमेस्टर से करते हैं या हम सब्जेक्ट कोड से करते हैं, ऐसा करते हैं सब्जेक्ट कोड से करें क्योंकि वो आपका डिफरेंट है। तो ये मैंने दिया इट्स सब्जेक्ट कोड, अब सब्जेक्ट कोड क्या हो ये आपने दिया है, ये वाला डिलीट करना है मुझे, S002 हो जिसका सब्जेक्ट कोड, आपको उसे क्या करना है, डिलीट करना है। सब्जेक्ट कोड स्ट्रिंग वैल्यू है तो यहाँ पर आपको इसे सिंगल कोटेशन में देना है। तो जैसे आप ये क्वेरी आप यहाँ पे एग्जीक्यूट करोगे तो आपका एक रो डिलीट हो गया। अब यहाँ पे आप इसे एग्जीक्यूट करोगे तो यहाँ पे देखो सेमेस्टर ये वन है, सेमेस्टर टू नहीं है क्या इसमें, इसमें टू इंसर्ट करना पड़ेगा, तो अच्छा है यहाँ पे सेमेस्टर टू है, सेमेस्टर थ्री है, फोर है, फाइव है, सिक्स है, अब सब कुछ सही है, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा था, इसे हटा देते हैं, मैं था यहाँ पे कि मल्टीपल नेम क्यों आ रहे हैं। अगर आप ये आपने सेलेक्ट करोगे तो सेलेक्ट कोर्स नेम फ्रॉम इस टेबल से, तो आपको देखो ये आ गए। बट अगर इससे पहले एक कीवर्ड होता है उसे क्या बोलते हैं, हम चाहते हैं जब जो सेम नेम हो वो बार बार ना आए, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, डिस्टिंक सेलेक्ट, डिस्टिंक मतलब कि यूनिक सेलेक्ट करो, अगर बी सी ए एक बार आ जाए तो बी सी ए दोबारा ना आए। तो जब आप ये आप लिखोगे तो देखो आपको सिर्फ दो कोर्स यहाँ पे दिख रहे हैं, ठीक है, थीके? तो क्या कीवर्ड मिला आपको, डिस्टिंक कीवर्ड मिला, इसे हम कॉपी कर लेते हैं। एक बार आते हैं यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे क्या आपको सारे बी सी ए दिख रहे हैं, बट हम इसे चाहते हैं कि बी सी ए एक बार हो गया तो बार बार क्यों शो हो रहा है, तो ये हम नहीं करना चाहते, तो उसके लिए क्या करेंगे, चलेंगे सबसे पहले फॉर्म के लोड इवेंट पे, ये वाला है तो सेलेक्ट, देखो ये यही यही मैंने कोड लिखा था ना, सेलेक्ट क्वेरी सेलेक्ट कोर्स नेम फ्रॉम टेबल, तो जितने कोर्स थे सब आ जा रहे हैं, पर मैं यहाँ पे क्या चाहता हूँ, मैं यहाँ पे चाहता हूँ आप यहाँ पे डिस्टिंक यूज कर लो। अब क्या होगा, अब सिर्फ आपको दो क्लास के नाम दिखेंगे, एक बी सी ए और दूसरा बी बी ए, ठीक है। अब चाहे वो मल्टीपल टाइम हो चाहे जितने टाइम हो, वो आपको सिर्फ दो ही एक ही एक एक एक, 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 एक बार दिखेंगे, ठीक है। तो अब इसे हम फिर से रन करेंगे, यहाँ पे बना रहा हूँ, ये आपका टेस्टिंग फेस है जहाँ पे आपको चीज़ों को थोड़ी सी समझ में आएंगी कि कहाँ पे क्या प्रॉब्लम चल रहा है। अब देखो यहाँ पे कोर्स में आ जाते हैं, अब क्या यहाँ पे मल्टीपल बी सी ए आपको दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, ठीक है। अब आपने यहाँ पे बी सी ए को सेलेक्ट किया, जैसे आपने बी सी ए को सेलेक्ट किया फिर आपके पास यहाँ पे सेमेस्टर आ गया। अब आपने पहला सेमेस्टर सेलेक्ट किया सेमेस्टर वन, अब कोर्स देखें सेमेस्टर वन में सिर्फ एक ही कोर्स है, ये आपके डेटाबेस में भी है, आप यहाँ पे देख लो, आप इसे रन करोगे जब तो सेमेस्टर वन बी सी ए सेमेस्टर वन में सिर्फ एक ही कोर्स है S00, बाकी ये सब दूसरे सेमेस्टर हैं, ठीक है, कंप्यूटर नेटवर्क। तो ये हो गया, अब देखो अगर मैं यहाँ पे मैं सेमेस्टर चेंज करता हूँ, सेमेस्टर मैंने किया चेंज, तो क्या इसमें वैल्यू रिप्लीकेट हो रही है, ये क्या दिखा रहा है, दिखा रहा है कि एक मिनट देखो, दिखा रहा है कि S01 S04 दो सेमेस्टर दिखा रहे हैं, दो सेमेस्टर दिखा रहे हैं, एक मिनट एक बार फिर से देखते हैं, फिर से S1 को कॉल किया तो इस बार ओ माई गॉड, अब की बार भी क्या हो रहा है, अब की बार भी ये फिर से वही काम कर रहा है, ठीक है। तो हमारा जो रिफ्रेश है शायद वो काम नहीं कर रहा, या क्या बात है, एक बार हम देखते हैं, एक मिनट। तो अब की बार देखो हमें क्या करना होगा, अब की बार हमें कम्बो बॉक्स को भी क्लियर करना होगा, ठीक है, हमें कम्बो बॉक्स को भी क्लियर करना होगा। तो कोड पे हम चलेंगे, कहाँ पर है, ये रहा लोड सब्जेक्ट कोड। तो लोड सब्जेक्ट कोड पे क्या करेंगे, सबसे पहले जो आपके पास क्या है, CMB S कोड, ठीक है, एस कोड डॉट क्या लिखना है आपको, आइटम्स, ठीक है, आइटम्स डॉट, ये क्या करना है आपको, इसको आइटम को क्या करना है, क्लियर करना है, ठीक है। तो सबसे पहले जब ये लोड सब्जेक्ट कोड जब कॉल होगा तो वो क्या करेगा, कम्बो बॉक्स को क्लियर करेगा, क्लियर करेगा, देन आपके पास ये वाली क्वेरी रन होगी। फिर क्या करेगा, अब वो जो नई क्वेरी आएगी, जो नया रिकॉर्ड आएगा, उसको ले जाके वो डेटाबेस में आपको क्या कर देगा, स्टोर कर देगा, ठीक है। तो अब हम इसे रन करेंगे, ठीक है, अब फिर से हम चलेंगे इंटरनल मार्क्स पे आ गए, ठीक है। अब यहाँ पे देखो आपको क्या करना है, आपने सेलेक्ट किया बी सी ए, आपने सेलेक्ट किया सेमेस्टर वन, ठीक है, आपने इंटरनल वन, और यहाँ पर आपको एक मिनट,
सब्जेक्ट नहीं दिखाई दे रहा। अच्छा, हमने बीबीए सेलेक्ट किया, एक मिनट याद रखना, मैंने बीबीए सेलेक्ट किया। तो बीबीए में कौन सा सेमेस्टर में सब्जेक्ट मैंने दिया है? बीबीए के सेमेस्टर नंबर 6 में है। तो आपको क्या करना है, अगर आप यहाँ से सेमेस्टर ये सेलेक्ट करोगे तब आपको यहाँ पे कोर्स आपको दिखेगा। बट अगर मैं यहाँ से बीसीए सेलेक्ट करता हूँ, अब मैंने यहाँ से सेमेस्टर 1 सेलेक्ट किया, यहाँ पे देखो सेमेस्टर 1 में क्या सिर्फ एक ही वे रिकॉर्ड आपको शो हो रहा है, ठीक है। अगर मैं सेमेस्टर यहाँ पे 2 सेलेक्ट करता हूँ तो यहाँ पे देखो, ये आप देख सकते हो। अच्छा, सेकंड पे यहाँ पे दो चीज़ होना चाहिए, दो चीज़ होना चाहिए। पहले चीज़ क्या, इसे क्लियर हो जाए और फिर वो बाय डिफॉल्ट ये 0 हो जाए, ठीक है। आपके जहाँ पे आपने क्लियर किया था ना, वहाँ पे आप क्लियर के बाद क्या कर दोगे कि कॉम्बो बॉक्स जो आपका सब्जेक्ट कोड है उसका टेक्स्ट क्या हो जाए, इम्पटी हो जाए, बस आप वो भी कर सकते हो, ठीक है। टेक्स्ट इज इक्वल टू इम्पटी, ये हम कर देते हैं, ठीक है, ये हम कर देते हैं। अब क्या होगा, और अब आप यहाँ पे देख सकते हो, ये रहा आपका यहाँ पे बीसीए लेते हैं क्योंकि इसमें मल्टीपल सेमेस्टर हैं, और यहाँ पे आपका सेमेस्टर 1 आपका कोर्स 1 आ गया, ठीक है। तो मान लो मैंने यहाँ पे कोर्स 1 सेलेक्ट कर लिया, अब क्या करते हैं, अब ये तो ये, अब जैसे कि अगर सेमेस्टर में यहाँ से चेंज करूँ, मैंने सेमेस्टर 2 सेलेक्ट किया, अब देखो यहाँ पे वो हट गया। अब यहाँ पे क्लिक करोगे तो इसका जो है नया वाला, अब सेमेस्टर 5th लिया तो ये क्लियर हो गया। अब इसका देखो ये वाला, ठीक है, तो ये अब यहाँ पे काम कर रहा है। अब देखो, अब ये तो काम कर रहा है, प्रॉपर ये काम कर रहा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया मैंने, अब जैसे मैंने ओके पे क्लिक किया तो इसमें एक बंदा है उसका रिकॉर्ड यहाँ पर आ गया। अब जैसे आप यहाँ पे करोगे डबल क्लिक, यहाँ पे डबल क्लिक किए तो देखो ये जो कंट्रोल था नीचे, ठीक है, इस कंट्रोल में उसका रजिस्ट्रेशन नंबर आ गया, उसका नाम आ गया। अब इसमें देखो मिनिमम मार्क्स कितने हैं, मान लो 500 का पेपर है उसका, यहाँ पे देखो मैक्सिमम है आपका 500, ठीक है, मिनिमम कितना, उसे मान लो 200 मिलने चाहिए, ठीक है, और यहाँ पे आपका कितना, आपको कितना मिला, मान लो 320 नंबर आपको मिले। अब मैं क्या करूँगा, सेव पे क्लिक करूँगा, रिकॉर्ड इंटर सक्सेसफुली, ठीक है, रिकॉर्ड इंटर हो गया। अब क्या करते हैं, एक बार व्यू पे क्लिक करते हैं। जैसे व्यू पे क्लिक किया ना तो देखो नीचे जो आपने दिया है, ठीक है, वो आ गया उसका, कितना क्या नाम था, मिनिमम मार्क्स कितने थे, मैक्सिमम मार्क्स कितने थे, ऑप्टेन कितने थे, वो सारी चीज़ आपको यहाँ पे दिख रही है, दिख रही है। और क्लियर पे क्लिक करेंगे तो ये सब क्लियर हो गया, फर्स्ट क्लास, ठीक है। अब आप यहाँ पे डबल क्लिक करोगे, जैसे आपने यहाँ पे डबल क्लिक किया सारी वैल्यू आपको यहाँ पे शो हो रही है। अगर आपको इसमें कुछ अपडेट करना है, मान लो मैंने कहा भाई मिनिमम मार्क्स था 250, ये आपने कर दिया, मुझे मिला कितना, मुझे यहाँ पे मैं दे दूँ कि मिले हैं 420। अब क्या करना है, मुझे अपडेट पे क्लिक करना है, रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली, ये आपका रिकॉर्ड अपडेट हो गया, ठीक है, अपडेट तो हो गया रिकॉर्ड। अब यहाँ पर ये कह रहा है कि एक एक्सेप्शन आया हुआ है, नॉट अ एरर, दिस इज द एक्सेप्शन, ठीक है, इसको आपको सॉल्व करना है। तो ये जो लाइन है ना, इस लाइन को आप डिलीट कर दो, डी एस डॉट क्लियर, ठीक है। तो मैं इसे क्या करता हूँ, इसको मैं यहीं पर क्लियर कर देता हूँ, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं, इस लाइन की ज़रूरत नहीं है मुझे, ठीक है। तो जहाँ भी आपको इस तरह का कुछ दिखे, हालांकि इसका मतलब होता है कि डेटा सेट ऑब्जेक्ट को क्लियर करो, पर अभी उस डेटा सेट इसका, ठीक है, टेस्टिंग में आपको छोटे छोटे एरर मिलते रहेंगे, आपको उन्हें सॉल्व करना, ठीक है, आपको उन्हें सॉल्व करते रहना है। यहाँ पर आ गए, अब देखो हो क्या रहा है कि कोई भी स्टूडेंट नहीं है इस पर्टिकुलर क्लास में, कोई स्टूडेंट है ही नहीं, तो सेमेस्टर आपको चेंज करना है 3rd में, देखते हैं कोई है क्या, इसमें भी कोई नहीं है, और 5th में देखते हैं क्या कोई है, 5th में एक बंदा है, ठीक है। तो ये सेलेक्ट किया, ये आ गया। अब आपको क्या करना है, पहले तो हम व्यू पे चलेंगे, व्यू पे आ गए, यहाँ पे बंदा है एक, इस पर डबल क्लिक करो, इसका आ गया। देखो जो हमने इंटर किया था ना रिकॉर्ड, वो रिकॉर्ड यहाँ पे अपडेट हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हो। पर फिर भी अगर मैं यहाँ पे थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा, मैंने कहा 270 आपको चाहिए मिनिमम, ये आपका मैक्सिमम हो गया, आपको मिले कितने, 2390, ठीक है। तो ये आपने कुछ मॉडिफाई किया, अब आपको क्या करना, अपडेट पे क्लिक करना है, रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली, वो रिकॉर्ड आपका सक्सेसफुली अपडेट यहाँ पे हो चुका है, ठीक है, यहाँ पे वो अपडेट हो चुका है। तो आप अगर आप यहाँ पे व्यू करोगे तो नई रिकॉर्ड आपको यहाँ पे दिखेगी, ठीक है, ये आप इसे क्लियर करोगे तो क्लियर हो गया। तो अब आपको क्या करना है, फिर से आपको यहाँ से सेलेक्ट करना है बीसीए, फिर से आपको सेलेक्ट करना है, और या फिर आपको सेलेक्ट करना है, इस बार सेलेक्ट करते हैं बीबीए, फिर से बीबीए 3rd सेमेस्टर है या 5th है, ये वाला सेमेस्टर था मेरे ख्याल से, इंटरनल 1 है ये, अच्छा ये नहीं है, सेमेस्टर चेंज करो, सेमेस्टर होगा 6, यहाँ से इसमें है एक बंदा, ठीक है। ओके पे क्लिक किया तो ये रिकॉर्ड यहाँ पर आ गया, ये हाइड हो गया, यहाँ पर आ गया। यहाँ पर डबल क्लिक करोगे
तो उसका नाम और ये मिल गया। अब उसके लिए आपको मार्क्स देना है, तो 256 ये मिनिमम है, टोटल 5 का है और मिला कितना है, मिला आपका 410। ये आपने सेव पे क्लिक किया, रिकॉर्ड आपका सेव हो गया। ठीक है, अगर आपको अपडेट करना है तो पहले आप व्यू करो, ये आ गया, यहाँ पे डबल क्लिक करो, सारे रिकॉर्ड यहाँ पर आ गए। किसी को अगर आपको मॉडिफाई करना है तो आपको यहाँ पे अपडेट पे क्लिक करना है, आपका रिकॉर्ड यहाँ पे हो गया। तो गाइस फॉर्म था स्टूडेंट इंटरनल मार्क्स, ये आप देखो प्रॉपरली यहाँ पे काम कर रहा है, वर्क कर रहा है, सारे रिकॉर्ड अपडेट हो रहे हैं, डिलीट हो रहे हैं, ठीक है, सब कुछ हो रहा है। और आई होप कि आपको इस वीडियो से बहुत कुछ सीखने को मिल गया होगा। काफ़ी सारे एरर जो आते थे आपके प्रोग्राम में, मैंने उसको भी यहाँ पे डिस्कस किया है कि किस तरीके से क्या प्रॉब्लम होगी, कि किस तरीके से कम्बो बॉक्स में अगर मल्टीपल वैल्यू आपको दिख रही है तो कैसे आप सॉल्व करोगे। तो ये सब जो भी चीज़ें मैंने बताई हैं, हो सकता है इससे आपको कुछ सीखने को मिला हो। तो यार अगर आपको कुछ सीखने को मिला तो आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है दोस्तों, ताकि अगर मैं अगला कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आप तक नोटिफिकेशन पहुँचे। तो उसके लिए आपको बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लेना है। और यार इस चैनल की कम्युनिटी का आप लोग हिस्सा बनिए, इस चैनल को और आगे ले जाइए। मैं चाहता हूँ चैनल पे इस साल के अंत तक हम 20,000 सब्सक्राइबर जो हैं, बहुत ज़्यादा नहीं है, उसे हम पूरा कर लें। तो आप लोगों का सपोर्ट रहेगा तो वो भी पूरा हो जाएगा गाइस। तो चलो ठीक है, इसी के साथ वीडियो को यहीं पे करेंगे समाप्त। तो एक नया वीडियो आएगा आपका कल, तो आज बस यही वीडियो आएगा, तो कल आप तैयार रहिएगा। कल हम कुछ एक नया चीज़ पढ़ेंगे, जहाँ पर हम आपको उसका जो अपडेट होगा वो मैं आपको इंस्टाग्राम पर बता दूंगा कि कल क्या आने वाला है, तो आप लोग मुझे वहाँ पर फॉलो करिए। तो मिलते हैं गाइस आपसे नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।